हेलो दोस्तों, मैं आर.एस. रमेश यूट्यूब चैनल इंडियन राम में आपका स्वागत है। पुराना से पुराना छाती में सूखे जमे कफ बलगम को आप अपने घर में बड़ी आसानी से निकाल पाएंगे। पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो अंत तक देखें। दोस्तों, बदलते मौसम में खांसी, सर्दी, जुकाम होना आम बात है, लेकिन हमारी लापरवाही और व्यस्तता के कारण हम इसको ध्यान नहीं दे पाते हैं, या फिर अगर ध्यान भी दिए ज़्यादा परेशानी बढ़ गई तो हम कोई तेज दवा खाकर खांसी जुकाम से हम निजात पा लेते हैं, हम इसे निश्चिंत हो जाते हैं। लेकिन होता यह है कि इस तेज दवा के कारण हमारी खांसी जुकाम ये रुक तो जाते हैं, लेकिन इससे कफ जो हमारे अंदर जो है वो बाहर नहीं निकल पाता है, जो धीरे धीरे पुराना हो जाने के बाद में सूख जाता है। और ये सूखा हुआ कफ हमारे फेफड़े में, गले में, माथा में जम जाता है और आने वाले समय में ज़्यादा पुराने हो जाने के बाद में आने वाले समय में ये किसी भी तरह के गंभीर रोग का कारण बनते हैं। हमारे फेफड़े में संक्रमण हो सकता है, कोई अन्य बीमारी हो सकती है। इन सारी मुसीबतों से छुटकारा पाने के लिए मैं आपके सामने दो घरेलू नुस्खे रख रहा हूँ। नुस्खा नंबर 1, आंवला और मुलेठी। हाँ दोस्तों, आंवला चूर्ण और मुलेठी का चूर्ण। मुलेठी जिसको आयुर्वेद में मधुलिष्टि भी बोलते हैं। इन दोनों का चूर्ण जो है आयुर्वेद की दुकान, पंसारी की दुकान में उपलब्ध है। इन दोनों का चूर्ण ले आए, सम मात्रा में दोनों चूर्ण को आपस में मिलाएं। अगर 100 ग्राम आंवला चूर्ण लाए हैं तो 100 ग्राम मुलेठी का चूर्ण लाकर दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद में इस मिश्रित जो चूर्ण है इसका एक एक चम्मच पानी के साथ में सुबह और शाम इसे लेना है। और इस तरह धीरे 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 आप देखेंगे कि 1 सप्ताह में ही आपको इसका प्रभाव दिखने लगेगा और धीरे धीरे आपका कफ बलगम छाती में जमा हुआ जो है वो धीरे धीरे निकल जाएगा। नुस्खा नंबर 2, अलसी। अलसी का बीज होता है जिसे हम लोग चालू भाषा में तीसी कहते हैं। तीसी, जिसका तेल भी बनाया जाता है। तीसी का 30 ग्राम हम बीज लेते हैं और बीज को दरदरा पीस ले। दरदरा, खूब महीन पीसने की आवश्यकता नहीं, इसको ओखली में या जैसे सुविधा होती है दरदरा पीस ले। दरदरा पीस 30 ग्राम तीसी के बीज को 450 ml, लगभग आधा किलो के आसपास में पानी में इसे उबालना है। और तब तक उबालना है जब तक कि ये 150 ml ना बच जाए, यानी कि 1/3। तो ये जो हुआ कि 1/3 जो बच गया, इसे ही आयुर्वेद में क्वाथ बोलते हैं। क्वाथ। तो 150 ml बचने के बाद में इसे उतार लें, इसको ठंडा होने दें और इसमें 15 ग्राम मिश्री डाल दें ताकि स्वाद में भी ठीक लगे। उसके बाद उतार के इसी को नित्य दिन में 2-2 घंटे के अंतराल में एक चम्मच, ज्यादा नहीं, एक चम्मच ही इसे इस्तेमाल करना है। दिन भर में 5 बार 6 बार भी लिया जा सकता है। इस क्वाथ को आप कई दिनों तक भी रख सकते हैं, वो खराब नहीं होता है और ये लाभ होने तक इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जब तक वो 150 ml क्वाथ जो है जितना चल जाए। ध्यान रखें दोस्तों, इसके अतिरिक्त आपको ठंडी वस्तुओं का इन दिनों सेवन नहीं करना है और रात को गाय का घी को हल्का गर्म करके छाती में मालिश करें, जिससे ये नुस्खा और ज्यादा प्रभावी हो जाएगा और जल्दी काम करेगा। आप देखेंगे कि बहुत कम दिनों में ही आपका जमा हुआ, सूखा हुआ, बरसों का सूखा हुआ कफ बलगम छाती से धीरे धीरे निकल जाएगा और आपको पता ही नहीं लगेगा और आप बहुत बड़ी समस्या से निजात पा जाएंगे।
वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपके स्वास्थ्य की कामना करते हुए नमस्कार।